750 हो गए। तो इसको अपन करते हैं 650 के आसपास। अब बिल्कुल इसने काम करना बंद कर दिया, बस यहाँ पे काम कर रहा है। ये जगह अपनी एकदम सही है। तो हमने इस ट्रैक्टर में सेटिंग जो है ना प्रॉपर कर दी है। नट आप देख लीजिए, कवर लगाना बाकी है और इसके ऊपर के लॉक नट को टाइट कर दिया। और इंजन आरपीएम आपको दिखाते हैं।